अगर आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद संतरा निकलेगा या सेब? जिनको लगता है इसके अंदर संतरा निकलेगा वह लोग एक लाइक करके कमेंट में एल लिखें, और जिनको लगता है इसके अंदर सेब है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में ए लिखें। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। दोस्तों, ये तो संतरा था। जिसका जवाब सही था वो कमेंट कीजिए।